Welcome to everyone. This is the new area where we have explored today. This is the Neer Jheel in Rishikesh. You have to look that the beauty with the perfect place. Now we are going to the downstairs. See, this is the completely mountain and hilly areas. We are surrounded by the many mountains. River is going on, and we follow that path. See the beautiful mountain. और ये देख सकते हैं आप कुदरत की खूबसूरती को निहार सकते हैं कि खूबसूरत कितना खूबसूरत है। और साथ में प्रकृति का दिया हुआ एक झरना है जिसको हम लोग फॉलो करते हुए जा रहे हैं। ये हमारे साथ हमारे 3 लौंडे, और ये आप देख सकते हैं झरना बहुत प्यारा है, बहुत खूबसूरत है, प्रकृति को दर्शाता हुआ, और सुखदमय और आनंद है इस पल में जो आप जी सकते हैं यहाँ के नीर फॉरेस्ट में। ऋषिकेश से मात्र ये लक्ष्मण झूला से 4 किलोमीटर का डिस्टेंस है, बट ये जगह जो है वो आपको सुकून और हैप्पी के पल देगा, क्योंकि ये आपको वो एहसास करवाता है आपके सारे मुक्ति से। ये आप देख सकते हैं, ब्यूटीफुल।